यो गाइस, वेलकम टू माय चैनल हादी गेमर्स। और गाइस, आज हम एक न्यू गेम नहीं, इतने मासूम मत बनो गाइस। हम एक बड़ी फनी गेम खेलने जा रहे हैं जिसका नाम है हमारी प्यारी टोटली रिलायबल डिलीवरी सर्विस, यानी कि वॉबली लाइफ। गाइस, आज की वीडियो में हम बीच पे जाने वाले हैं। मतलब मैं आपको इस पूरी जगह का व्यू करवाऊंगा। फिलहाल हम अपने मोविजन को वहाँ पे रखते हैं और ये इसके मुंह से छलांग मार के निकलते हैं। आज मैं आपको बीच पे लेके जाऊंगा क्योंकि मैंने वो बीच ढूंढ लिया था ऑलमोस्ट। यार नहीं, मुझे डिलीवरी की कोई ज़रूरत नहीं है। तो गाइस, आपको एक बात बताऊं, यहाँ पे हेलीकॉप्टर वाली भी डिलीवरी सर्विस है। ओ भाई, और एक बोट भी है यहाँ पे। अब चोट लगेगी? नहीं लगी। बोट में बैठना ही बड़ा मुश्किल है यार, बैठा जाता नहीं है गाइस। ये फिलहाल ओके ओके। वो ओके, ये बोट बहुत ज़्यादा तेज़ है यार। मुझे इसका नाम भूल गया, आप लोग कमेंट में बताइएगा। मुझे इसका नाम आता था, पता नहीं। बोट तो नहीं है ये, मुझे इतना पता है। सी शार्क है, हाँ ये सी शार्क गाइस बहुत ज़्यादा फास्ट है। और देखें, मार भी किया। तो अभी मैं आपको लेके चलता हूँ। हाँ ये देखें, बीच पे हम स्पॉन हो चुके हैं। ये जगह है कहाँ पे, जरा मैं वहाँ से देख ही लेता हूँ ताकि मुझे बार बार यहाँ पे आने की ज़रूरत ना पड़े। तो गाइस, मैंने कहा था ना हम बीच पे आएंगे, यहाँ पे एक डिलीवरी करेंगे। फिलहाल ये मछली देख रहे हो, मतलब शो पीस टाइप रखी हुई है इन्होंने। मुझे तो नकली लग रही है। आप लोग कमेंट में बताना ये गेम आपको कैसी लगती है, आप बताइएगा। जो गेम, ओ यार ये अभी अवेलेबल नहीं है, फुल गेम नहीं। ओह वाह, मछली नहीं यार, ये तो बर्ड है, इसको हम पकड़ भी नहीं सकते एक तो यार, शिट। अब गैस चलते हैं इस बोट के अंदर। मैं कभी भी नहीं किया इस जगह पे, तो खुद ब खुद ही मैं स्पॉन हो गया था। चलते हैं इस बोट के अंदर। ओह नो यार, कोई नहीं, हम फिर से बोट के अंदर चले जाते हैं। हम यहीं पे ही स्पॉन होंगे। तेज मत भाग, यहाँ पे पानी है सारा, तुझे पता है। तो गाइस, हम यहाँ पे बोट में आ चुके हैं। दोनों हाथों से हम बोट को पकड़ लेते हैं। और ये वाला, इससे क्या होगा गाइस, कमेंट सेक्शन में बताइएगा अगर आपको पता है तो। फिलहाल गाइस हम आगे चलते हैं। गाइस दरअसल नोटिफिकेशन आते रहते हैं क्योंकि ना, आप माइंड मत करिएगा, ये मेरी मम्मा का फ़ोन है ना, दरअसल नहीं, मतलब मेरा ही फ़ोन है। मम्मा का पहले था और मेरी सिस्टर, मतलब छोड़े यार फिलहाल। ओ यार, यहाँ पे तो हम अटक चुके हैं। छोड़ यार तू, अब बाहर चलते हैं। गाइस, आज की वीडियो में मैं आपको एरोप्लेन दिखाने लगा हूँ कि हम इस गेम में एरोप्लेन भी चला सकते हैं। ओह नो, ओह गाइस, अंदर एंट्री हो जाए। आप सामने की तरफ में देख ही रहे होंगे, एरोप्लेन खड़ा ही हुआ है। तो फौरन एरोप्लेन के पास चलते हैं और इसमें बैठते हैं। गाइस, हमारा एयरप्लेन आगे चलने के लिए और उड़ने के लिए बिल्कुल तैयार है। छोड़ते हैं, ओके। ओह नो यार, व्हाट द हेल। खड़ा हो जा, ट्रैम्पोलिन के ऊपर छलांग मार ले। ओ भाई, नो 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 नो। गाइस, चोटें ही लगी जा रही हैं यार। चल उधर को चल, जल्दी कर। ओ फिर चोट ना लग जाए। ओ यार पागलपंती कर रहा। व्हाट, चलो ये हम एयरपोर्ट के अंदर आ गए हैं।
ये अंकल, बुढ़े अंकल जी हमें कह रहे हैं गाइस क्लियर द स्काइज फॉर एयर ट्रैफिक कंट्रोल। अंकल जी अब वो कह रहे हैं वो स्काई, वो तो खाली है, क्लियर ही है वो। हाँ वो तो खाली है यार। अंकल जी बुढ़े होके आपका दिमाग सटक जाता है, पता नहीं क्यों। मुझे पता है किसी का सटकता है, सदमा लग गया आपको। यार ऐसे होना था यार, इतना सिंपली मैं बुद्धू हूँ। गाइस एक बार वॉबली लाइफ का एक और भी एरिया है, लेकिन हम वहाँ पे जा नहीं सकते, हमें अलाउड नहीं है। ओह नो, बाय गाइस। एरोप्लेन को हम बाय कह देते हैं। गाइस मैं आपको और व्हीकल्स दिखाता हूँ। फिलहाल ये कौन है? हाँ भैया बैट बदल। हाँ इट ऑलवेज नाइस। चल चलते हैं यार, बुढ़ों का दिमाग सटका रहता है। यहाँ मैं कभी स्पॉन नहीं हुआ हूँ। और इसकी कोई ज़रूरत भी नहीं थी यार, हम ऐसे चले जाएंगे टाप के। और ये इसके अंदर ही आ गए हैं वापस, इसी से चलता है ऊपर गाइस। और ये छलांग मारी। ये फिलहाल मैं कौन सी जगह पे आ चुका हूँ? नीचे क्या है? खाई है? कोई नहीं, इतनी सी खाई चलती है। फिलहाल ये कौन सी डिलीवरी है? ये डिलीवरी करते हैं गाइस। ओके यार ये नहीं हो सकती क्या यार, डिलीवरी नहीं हो सकती। घर का हम दरवाज़ा खोल सकते हैं? क्या लॉजिक्स है यार। फिलहाल गाइस मैं अभी इस वीडियो को एंड कर दूँ। आई होप, ओह नहीं आई होप को छोड़ो, वहाँ चलते हैं यार। ये क्या चल रहा है? अम्ब्रेला। ओके पकड़ लिया इसको, पकड़। और ये फेंक देते हैं। ऊपर चलते हैं गाइस यहाँ से। मैं आपको थोड़ा सा व्यू करवा देता हूँ। आज की वीडियो आई होप आपको अच्छी लगी होगी गाइस। चल भाई और गाइस मैं अभी पॉज करता हूँ, तब आपसे मिलता हूँ। गाइस बड़ी मुश्किलों के साथ ऊपर आ गया हूँ। तो कैसी लगी आज की वीडियो? आई होप आपको वीडियो अच्छी लगी होगी यार। इस वीडियो को लाइक एंड सब्सक्राइब करना यार, ठीक है ना। अभी मैं एंड करता हूँ वीडियो, अभी करता हूँ। आपको ये दिखाने लाया था कि यहाँ पे एक मास्क पड़ा है, और मास्क के बच्चे रुक। वैसे इस मास्क का क्या करना होता है? जो ये गेम खेलते हैं मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। तो अब ये थोड़ा सा आगे चल के मैं वीडियो एंड करता हूँ। हाँ गाइस यहाँ पे वीडियो एंड करते हैं। आई होप आपको वीडियो अच्छी लगी होगी यार। और मैं आपको बताता चलूँ, हम अपने यूट्यूब चैनल का नाम चेंज कर रहे हैं। ओ भाई क्या यार। तो मैं आपको बता दूंगा, नेक्स्ट वीडियो भी मैं बनाऊंगा, उसमें बता दूंगा कि मैं क्या नेम रख रहा हूँ। आई होप आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। इस वीडियो को लाइक एंड सब्सक्राइब करिएगा। लाइक ज़रूर करिएगा, भूलना मत। मैं मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय। लो जी हुआ भी नहीं।